हेलो दोस्तों। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कंतामृत के बारे में। ये दिव्य पतंजलि की आती है, बाबा रामदेव जी के द्वारा बनाई गई है। छोटी छोटी गोलियां जैसे आपकी होती है विक्स की गोलियां, हाल्स की गोलियां, वैसी ये गोलियां हैं। पर ये जो गोली है वो प्योर आयुर्वेदिक है। और मैंने भी ट्राई करता हूँ जब मुझे खांसी होती है। तो क्या करना है, जब भी आपको खांसी हो या दस्त का हो तो उसकी 1 या 2 गोली मुंह में चूसनी है। जब तक घुल नहीं आती पूरी, जब तक चूसते रहने हैं। इसमें जिसका मेन इंग्रेडिएंट है वो इसका है कपूर, जिस वजह से आपके मुंह में एकदम बहुत ठंडक और स्ट्रॉन्ग स्मेल आती है। काफ़ी अच्छी गोली है। अगर हम इसकी प्राइस के बारे में बात करें तो ये सिर्फ 40 रुपये की गोली है। और इसमें नंबर ऑफ गोली भी 40 है, यानी 1 रुपये की 1 गोली पड़ती है और बहुत ही सस्ती है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे और अगर आपको इससे आराम मिलता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।